رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. محترم حاضرین جمعہ، اللہ تبارک و تعالی نے ہم لوگوں کو دین اسلام جیسی عظیم نعمت سے مالا مال فرمایا اور توحید جیسی عظیم دولت سے اللہ رب العالمین نے ہمیں سرفراز فرمایا. محترم حاضرین جمعہ، توحید کے متعلق مسلمانوں کی اکثریت کو اس کا علم اور اس کا پتہ نہیں کہ انسان حقیقت میں کب مکمل طور پر موحد بن سکتا ہے اور اس کے موحد ہونے کا، توحید پرست ہونے کا فائدہ اسے کب پہنچتا ہے. ان چیزوں سے انسان کو ہرگز اس کا علم نہیں ہے، اس کا پتہ نہیں ہے، اس کی جانکاری نہیں ہے. جب ایک انسان دین اسلام میں داخل ہونا چاہتا ہے تو اس کے لیے بنیادی شرط توحید ہوتی ہے، کلمہ توحید کا اقرار کرنا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. ان دونوں چیزوں کی شہادت کا انسان کو اقرار کرنا اور اس کی گواہی دینا لازم اور ضروری ہوتا ہے. لیکن جب انسان کلمہ توحید کا اقرار کر لیتا ہے، کلمہ شہادت کا اقرار کر لیتا ہے، تو اس کے علم میں، اس کی جانکاری میں یہ چیز نہیں ہوتی ہے کہ جب ہم نے کلمہ پڑھ لیا، اللہ رب العالمین کو ہم نے ایک مان لیا، اللہ کو اپنا معبود برحق قرار دیا ہے، تو اس کے بعد ہمارے اوپر کون کون سی چیزیں لاگو ہوتی ہیں. کلمہ توحید کا اقرار کرنے کے بعد اس کے تقاضے کیا ہیں، اس کے شروط کیا ہیں، اس کی شرطیں کیا ہیں، اس چیز کا اکثر مسلمانوں کو پتہ نہیں ہے. اسی کے متعلق آپ حضرات کے سامنے اس خطبہ جمعہ میں کلمہ طیبہ کی جو بنیادی شروط ہیں ان کا کیا ہے ذکر کیا جائے گا. برادران اسلام، ہر انسان کو جو کلمہ توحید کا اقرار کرتا ہے اس کے لیے، اس کے اپنانے والے کے لیے، اس کے پڑھنے والے کے لیے کلمہ طیبہ اور توحید اسی وقت نفع بخش ہو سکتی ہے جب انسان اس کے شروط کو مکمل طور پر اپنائے، اس کے مطابق عمل کرے. دیکھیے، ہم قرآن مجید کا مطالعہ کریں گے تو ہمیں معلوم ہوگا کہ منافقین بھی اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں یہ بھی بظاہر ایمان کا اظہار کیا کرتے تھے، اسلام کا اظہار کیا کرتے تھے، اپنے آپ کو مسلمانوں کی سب میں وہ شمار کیا کرتے تھے، لیکن اس کے باوجود اللہ تبارک و تعالی نے ان کے متعلق کہا ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، کہ یہ منافقین جہنم کے سب سے نچلے تہ میں ڈالا جائے گا. کیوں؟ کیونکہ یہ بظاہر اسلام کا، ایمان کا، اللہ کی توحید کا اقرار کیا، لیکن اندرونی طور پر، باطنی طور پر وہ کلمہ توحید کا اقرار نہیں کیا کرتے تھے، اس کے شروط کو نہیں اپنایا کرتے تھے. ویسے ہی یہود بھی، اہل کتاب بھی، یہود و نصارہ بھی توحید کا، کلمہ طیبہ کا اقرار کرتے تھے،
लेकिन उसके बावजूद अल्लाह तबारक व तआला ने उन्हें काफिर करार दिया, उन्हें जहन्नम में करार दिया। क्यों? क्योंकि उनके अंदर भी कलिमा तौबा के जो शुरूत हैं, उन शुरूत का उनके अंदर क्या है, कोई उस शुरूत के मुताबिक उनके अंदर कोई अमल नहीं पाया जा रहा। इसलिए अल्लाह तबारक व तआला ने उन्हें काफिर कहा, मुशरिक करार दे के उन्हें जहन्नम रसीद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने करार दिया। तो वैसे ही उम्मत मुस्लिमा के अंदर भी अक्सरियत ऐसे है तो जबानी तौर पर कलिमा तौहीबा का इकरार करते हैं, अल्लाह को एक मानते हैं, अल्लाह की वहदानियत का इकरार करते हैं, लेकिन वही साथ ही साथ अल्लाह तबारक व ताला के साथ साथ गैरुल्लाह को भी शरीक करार देते हैं। ला इलाहा इल्लल्लाह के शुरूत क्या है, उसके तकाजे क्या हैं, उसकी तरफ कोई तवज्जो नहीं देते। जो उमूमी तौर पर जो कब्र पस्त है, जो कब्र परस्त हैं, कब्रों को मानने वाले हैं, कब्रों के पास सजदा करने वाले हैं, और इसी तरह उलियों के जो पुजारी बने हुए हैं, इनके अंदर भी यही चीज़ है। मुनाफिकीन के अंदर, अहले किताब के अंदर जो आमाल पाए जाते थे, मुशरिकीन के अंदर जो आमाल पाए जाते थे, बेआईन ही वैसे ही, बल्कि ये कहा जाए कि उनसे कई गुजरे, आज के ये कलिमा गो मुशरिक मुसलमानों की हालत भी है कि जबानी तौर पर अपने आप को अल्लाह रब्बुल आलमीन का, अल्लाह पर ईमान का दावा करते हैं, कलिमा तैयबा का दावा करते हैं। अफसोस हद तो ये है कि ये लोग जिन्हें अपना पीर, अपना वली, अपना मुर्शिद मानते हैं, उनके मुतालिक अगर कोई बंदा तौहीद की बात कह देता है तो उन्हें बहुत ही ज़्यादा गिरा गुजरता है, उन्हें बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती है, लेकिन उन्हें इस बात का एहसास नहीं होता है, उन्हें इस बात में तकलीफ़ नहीं होती है कि वो लोग अल्लाह तबारक व ताला के हुकूक़ को, जो अल्लाह ताला अकेला है, माबूद बरहक है, उसकी दावत दी जाए, उसके मुतालिक अगर उनके सामने कहा जाए, ये सिर्फ दुनिया की चंद सिक्कों की खातिर, सिर्फ जाह व मनसब के लिए या लोगों के अंदर शोहरत के लिए, दुनिया तलबी के लिए ये लोग तौहीद को बेच डालते हैं, लेकिन अपने पीर मुर्शिद के बारे में ज़र्रा बराबर भी उसके ख़िलाफ़ सुनना गवारा नहीं करते हैं। तो ये आज के कब्र परस्त मुसलमानों की यह हालत है। तो मेरे के ब्रदराने सलाम, ज़रूरत है कि हर मुसलमान, हर बंदे मोमिन जो अपने आप को मुसलमान कहता है, मोमिन कहता है, अल्लाह पर ईमान का दावा करता है, कलिमा तैयबा का इकरार करता है, तो उसे बुनियादी तौर पर कलिमा शहादत के मुतालिक जो शुरूत हैं, जो उसके तकाजे हैं, उनके बारे में मुकम्मल तौर पर जानकारी होनी चाहिए। इसी के मुतालिक अहले इल्म ने कुरान व हदीस की रोशनी में, आयात अहदीस की रोशनी में उन शुरूत का क्या इहाता किया, उसका जिक्र किया है कि सबसे पहली चीज़ ये है कि हर मुसलमान को अल्लाह तबारक व ताला के बारे में जानकारी होनी चाहिए, अल्लाह के बारे में इल्म होनी चाहिए कि अल्लाह क्या है, इलाह कौन है, इलाह कैसे होता है, उसके सिफात क्या हैं। इन सारी चीज़ों के मुतालिक इंसान को मुकम्मल तौर पर इल्म होनी चाहिए, जानकारी होनी चाहिए, क्योंकि इल्म ही मारिफत और जानकारी एक ऐसा जरिया, एक ऐसा रास्ता है जिसके ज़रिए से इंसान जहालत से बच सकता है, गुमराही से बच सकता है, सही रास्ते को इंसान अपना सकता है। इसीलिए अल्लाह तबारक व ताला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सबसे पहले इस बात का हुक्म देते हुए सूरह मुहम्मद में फरमाया, फअलम अन्नहु ला इलाहा इल्लल्लाह, ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप सबसे पहले इस बात के बारे में जानकारी हासिल करें, अन्नहु ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह तबारक व ताला के अलावा कोई माबूद बरहक नहीं है। फअलम अन्नहु ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह ताला ने कहा कि सबसे पहले आप अल्लाह रब्बुल आलमीन के बारे में जानकारी हासिल करें कि अल्लाह के अलावा कोई माबूद बरहक नहीं है। और इसी तरह खुद अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी अहदीस के अंदर हमें इसकी तालीम देते हुए फरमाया, मन मात वहु यालम अल्ला इलाहा इल्लल्लाह दखल अल जन्ना, जो कोई बंदा इस हालत में मर गया
जिस किसी बंदे की इस हालत में वफात हो गई कि वो जानता था, वो इल्म रखता था कि अल्लाह रब्बुल आलमीन के अलावा कोई माबूद बरहक नहीं है, दखल अल जन्ना, तो वो जन्नत में दाखिल होगा। तो ब्रदराने सलाम, तो ये है कलिमा तैयबा की पहली बुनियादी शर्त है कि इंसान मुकम्मल तौर पर अल्लाह तबारक व तआला के बारे में जानकारी क्या है हासिल करे, उसकी मारिफत हासिल करे। क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला ने हर इंसान के लिए लाजम और ज़रूरी करार दिया है कि इंसान इस्लाम कबूल करने के बाद तौहीद का इल्म रखते हुए उसके साथ साथ अल्लाह तबारक व तआला की जानकारी के मुताबिक उसके मुताबिक अमल करते हुए अल्लाह के फरामीन और इस्लाम के मुताबिक ज़िंदगी गुजारना है। तौहीद के साथ साथ उसकी जो तालीमात है उसके मुताबिक इंसान को ज़िंदगी गुजारना है। पहली ये चीज़ इंसान के इल्म में होनी चाहिए। और इसी तरह दूसरी शर्त अल्लाह तबारक व तआला ने यह बयान किया कलिमा तैयबा के लिए, दूसरी शर्त यह है कि यकीन होनी चाहिए। यानी इंसान को अल्लाह तबारक व तआला के बारे में जब जानकारी हासिल हो गई, मारिफत हासिल हो गई कि अल्लाह कौन है, हमारा रब कौन है, हमारा परवरदिगार कौन है, उसकी सिफात क्या है, उसकी कुदरत क्या है, ये सारी चीज़ें इंसान के इल्म आने के बाद दूसरी शर्त यह होती है कि इंसान उसके ऊपर मुकम्मल तौर पर यकीन रखे। ज़र्रा बराबर भी उसके दिल में तरद्दुद, शक व शुबा हरगिज़ पैदा ना हो, और ये यकीन कर ले कि अल्लाह तबारक व ताला ही इबादत के लायक है, माबूद हकीकी, माबूद बरहक अल्लाह ताला ही है। इसके बारे में ज़र्रा बराबर भी शक व शुबा उसके अंदर नहीं होनी चाहिए। इसलिए अल्लाह तबारक व ताला ने कुरान मजीद के अंदर सूरह हुजरात के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, इन्नमल मुमिनून अल्लज़ीन आमनू बिल्लाहि व रसूलिही थुम्मा लम यरताबू वजाहदू बि अमवालिहिम व अनफुसिहिम फी सबीलिल्लाह। अल्लाह ने फरमाया कि यकीनन ईमान वाले, दर हकीकत ईमान वाले वो हैं, आमनू बिल्लाह, जो अल्लाह तबारक व ताला पर ईमान लाते हैं, उसके रसूलों पर ईमान लाते हैं, ثم لم يرتابوا, फिर जर्रा बराबर भी उसके बारे में शक और शुबा नहीं करते, وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله, और अपने माल के जरिए से, अपने जानों के जरिए से अल्लाह तबारक व ताला के राह में कोशिशें करते हैं, जिहाद करते हैं, أولئك هم الصادقون, अल्लाह ताला कहता है कि दर हकीकत यही लोग सच्चे हैं, यही लोग सच्चे पक्के मोमिन हैं, ईमान वाले हैं। तो यहाँ देखिए अल्लाह ताला ने कहा आमनु बिल्लाहि व रसूलिही थुम्मा लम यरताबू, कि जर्रा बराबर भी शक व शुबा नहीं करते। जिसे अल्लाह पर ईमान है, यकीन है, आखिरत पर यकीन है, तो ऐसे बंदों पर अल्लाह ताला ने उसकी सिफात ये बयान किया, अल्लाह पर ईमान लाने के बाद, तौहीद का इकरार करने के बाद इंसान किसी भी मामले में, किसी भी चीज़ में ज़र्रा बराबर भी शक व शुबा नहीं करता है। और मज़ीद अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इसी चीज़ की तरफ इशारा करते हुए, इसकी तालीम देते हुए फरमाया, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्नी रसूलुल्लाह ला यल्कल्लाह बिहिमा अब्दुन गैरा शाकिन फीहिमा इल्ला दखलल जन्ना। अबू हुर्रा की रिवायत है, इसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो कोई बंदा कहते हैं कि मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह रब्बुल आलमीन के अलावा कोई माबूद बरहक नहीं, और मैं गवाही देता हूँ कि मैं अल्लाह का रसूल हूँ, आगे फरमाया ला यल्कल्लाह बिहिमा अब्दुन, जो कोई बंदा अल्लाह तबारक व तआला से इस हाल में मुलाकात करेगा, गैरा शाकिन फीहिमा, कि इन दोनों के बारे में ज़र्रा बराबर भी कोई शक शुबा करने वाला नहीं था, पूरे यकीन के साथ, पूरे एतमाद के साथ वो अल्लाह की वहदानियत का इकरार कर रहा था, इल्ला दखल अल जन्ना, तो जन्नत के अंदर दाखिल होगा। तो बेरखे ब्रदरान सलाम, इसके मुतालिक बहुत से अहदीस हैं जिसमें अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बात की तालीम दी है कि इंसान को जब तौहीद का इकरार करता है, कलिमा तौहीदा का इकरार करता है, तो उसके लिए दूसरी बुनियादी शर्त यह है कि इंसान मुकम्मल तौर पर यकीन करे, ज़र्रा बराबर भी शक व शुबा ना करे। और इसी तरह तीसरी शर्त यह है कि इखलास,
जब इंसान को इस बात का इल्म हो गया कि अल्लाह तबारक व तआला ही माबूद बरहक है, इसके बारे में पूरी यकीन हो गया, जानकारी हो गई, ज़रा बराबर भी शक शुबा नहीं है, तो जब इंसान अल्लाह तबारक व तआला की बंदगी करेगा तो खालिस अल्लाह तबारक व तआला की बंदगी करे अल्लाह रब्बुल आलमीन की रज़ामंदी के लिए, अल्लाह की खुशनूदी के लिए, और उस इबादत में जो भी इबादत होगी, नमाज हो, रोज़ा हो, सदक़ा खैरात हो, क़ुरबानी हो, नजर नियाज हो, सदक़ा खैरात हो, गर्ज़ इस्लाम के अंदर जितनी भी इबादतें हैं, जितने भी खैर के काम हैं, हर काम के अंदर इंसान खुलूस व लिल्लाहियत को मलहूज़ रखे, अल्लाह की रज़ामंदी के लिए इंसान उस काम को अंजाम दे, ज़र्रा बराबर भी दिखावा, रियाकारी, शोहरत इंसान के अंदर इस चीज़ की तलब ना हो, और ना ही इंसान दुनिया का तलबगार हो। इन सारी चीज़ों से हट करके इंसान सिर्फ अल्लाह की रज़ा के लिए अल्लाह की बंदगी करनी चाहिए। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने एक जगह नहीं, कुरान के अंदर दसियों जगहों पर अल्लाह तबारक व तआला ने इसकी तालीम हमें दिया है। अल्लाह ने सूरह ज़ुमर के अंदर खुद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुखातिब होते हुए फरमाया, इन्ना अनज़लना इलैकल किताबा बिल हक, के अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने आपकी तरफ किताब को नाजिल फरमाया, बिल हक, हक के साथ, और उसके आगे अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, फअबुदिल्लाह मुखलिसल लहुद्दीन, ए नबी आप अल्लाह तबारक व तआला की बंदगी करें, मुखलिसल लहुद्दीन, अल्लाह ताला ही के लिए इबादत को खालिस करते हुए। और इसी आयत इसी सूरत के अंदर आगे अल्लाह ताला ने फरमाया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, कुलिल्लाह फअबुद मुखलिसल लहुद्दीनी, के ए नबी आप कह दीजिए कि अल्लाह तबारक व तआला की इबादत करें खाली उसी के लिए, दीन को खालिस करते हुए। तो बड़े के अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी अहदीस के अंदर इसकी तालीम देते हुए फरमाया, इन्नल्लाह हर्रम अला नास मन قال لا اله الا الله يبتغي بذلك وجه الله, जो कोई बंदा इस बात की गवाही देता है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन के अलावा कोई माबूद बरहक नहीं, और उससे उसका मतलब यह है कि सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला मुझसे राज़ी हो जाए, अल्लाह की खुशनूदी उसे हासिल हो, इस नीयत के साथ कलिमा तैयबा का इकरार करता है, अल्लाह तबारक व तआला उसके ऊपर जन्नत के जहन्नम को अल्लाह रब्बुल आलमीन हराम करार देता है। इस तरीके से कई अहादीस हैं जिसके अंदर अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कलिमा तैयबा के शुरू के मुतालिक ये सारी चीज़ें बयान किए हैं। और इसी तरह चौथी शर्त ये है कलिमा तैयबा की, सिद्क, सिद्क यानी सच्चाई। इंसान जब तौहीद का इकरार करने के बाद इल्म जानकारी और अल्लाह की इबादत भी कर रहा है इखलास के साथ, तो उसके साथ साथ इंसान के अंदर ये चीज़ भी होनी चाहिए कि इंसान जो भी काम अंजाम देगा, जो भी अमल इंसान अपनी ज़िंदगी में अपनी हयात में अंजाम देगा उसके अंदर सच्चाई से काम ले, और ऐसी सच्चाई और ऐसा सिद्क इंसान अपने हर काम के अंदर पैदा करे जो बिल्कुल सरासर झूठ से कोसों दूर हो, झूठ का ज़र्रा बराबर भी शायबा तक न हो। इस तरह इस ऐसी सच्चाई के साथ, ऐसे सिद्क के साथ इंसान को अल्लाह की इबादत करनी चाहिए, अल्लाह के फरामीन पर अमल करनी चाहिए। इसी की तालीम अल्लाह तबारक व तआला ने हमें दिया है, और ख़ुद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु ने फरमाया, वल्लज़ी जाअ बिस्सिद्क वसद्दक बिही उलाइका हुमुल मुत्तकून। अल्लाह ने इस आयत में फरमाया कि वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो सच्चाई को लेकर तुम्हारे सामने आए, वो सद्दक बिही, और जो आदमी उस सच्चाई को क्या है तस्दीक किया, उसको सच्चा मान लिया, उलाइका हुमुल मुत्तकून, दर हकीकत यही लोग मुत्तकी हैं, परहेजगार हैं। तो यहाँ जाअ बिस्सिद्क आयत में सिद्क के मुराद ये कलिमा तौहीद है। कलिमा तौहीद, तौहीद का इकरार, तौहीद की तालीम लेकर के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए,
और जो तौहीद को अपनाया, उसको तस्लीम किया, उसको सच्चा माना, अल्लाह तबारक व तआला ने कहा कि हकीकत में यही लोग सच्चे हैं, मुत्तकी हैं और परहेजगार हैं। तो यह है चौथी शर्त कलिमा तोयबा की। और इसी तरह पांचवी शर्त यह है कि इंसान हद दर्जे अल्लाह तबारक व तआला से मोहब्बत करनी चाहिए। मोहब्बत ये बहुत ही लाजिमी चीज़ है और ज़रूरी चीज़ है, क्योंकि इंसान अल्लाह तबारक व तआला की मारिफत और सही एतकाद, ये इंसान के अंदर मोहब्बत के बग़ैर क्या है, हासिल नहीं हो सकती। क्योंकि जो बंदा मोहब्बत ऐसे इखलास पर इंसान अपने दिल के अंदर पैदा करेगा, तो उसकी मोहब्बत इंसान के इखलास पर क्या दलालत करती है। और जिसके अंदर जिस चीज़ की मोहब्बत होगी, वो बंदा उसके हर चीज़ पर, उसके हर अमर पर, उसके हर हुक्म पर इंसान बराबर अमल करता रहेगा। ये वही बंदा करेगा जिसके दिल के अंदर अल्लाह तबारक व ताला की मोहब्बत पैवस्त हो जाए, मजबूत हो जाए, रासिख हो जाए। अगर इंसान इस तरह की मोहब्बत, जैसे अल्लाह से मोहब्बत करनी है, वैसी ही मोहब्बत अगर बंदा किसी गैर से करेगा, गैर अल्लाह को इस तरह की मोहब्बत का इंसान क्या है, रवा और जायज़ समझेगा, तो वह इंसान मुशरिक है। ऐसे ही लोगों के मुतअल्लिक अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान में फरमाया सूरह बकरा में, وَمِنَ النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ أَنْدَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ, कि लोगों में से बाज लोग ऐसे भी हैं जो अल्लाह के अलावा माबूदाने बातिला से शरी ऐसे लोगों को शरीक फरमाते हैं जो अल्लाह के अलावा दूसरों को अपना माबूद हक समझा। अंदादन युहिब्बुनहुम, वो उनसे उसी तरह से मोहब्बत करते हैं, कहुब्बिल्लाह, जैसे अल्लाह तबारक व तआला से मोहब्बत करनी है, जैसे मोहब्बत अल्लाह से करनी है, वैसे ही मोहब्बत ये लोग अपने माबूदाने बातिला के साथ करते हैं। जबकि अल्लाह तबारक व तआला आगे फरमाता है, वल्लदीन आमनु अशद्दु हुब्बन लिल्लाह, के जो बंदा अल्लाह पर ईमान रखने वाला है, जो मोमिन है, जो मुवाहिद होगा, मुत्तकी होगा, मुहसिन होगा, वो बंदा अल्लाह तबारक व तआला से अशद्दु, बहुत ही ज्यादा अल्लाह तबारक व तआला से मोहब्बत करने वाला है। इसमें तफजील का सेगा अल्लाह तआला ने इस्तेमाल किया, अशद यानि सबसे ज्यादा अल्लाह तबारक व तआला से मोहब्बत करने वाला होता है वो बंदा जो अल्लाह पर ईमान रखने वाला है, मोमिन होगा, मुवाहिद होगा। ऐसी मोहब्बत अल्लाह तबारक व तआला से इंसान को करनी चाहिए। अगर इंसान इस तरह की मोहब्बत किसी गैरुल्लाह को करेगा, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा कि वह इंसान मुशरिक है और उसका अंजाम बहुत ही बुरा होने वाला है। और इसी तरह अल्लाह तबारक व तआला ने चौथी छठवीं शर्त अल्लाह रब्बुल आलमीन ने यह बयान किया कलिमा तोयबा की कि इंसान इताअत और फरमाबरदारी करे, यानी अल्लाह रब्बुल आलमीन के हर हुक्म पर अमल पैरा हो। तौहीद को समझने के बाद तौहीद के साथ साथ इंसान अल्लाह रब्बुल आलमीन के हर फरीजे को, उसके ऊपर जो भी फराइज़ अल्लाह रब्बुल आलमीन आयत फरमाएगा, उस पर मुकम्मल तौर पर अमल पैरा हो। और उसके साथ साथ अल्लाह तबारक व तआला ने जो चीज़ें उसके लिए हराम करार दिया है, या जिन कामों से अल्लाह तबारक व तआला ने उसे मना किया है, उन सारे कामों को इंसान तर्क कर दे, तो ये कलिमा तौहीबा की, तौहीद की ये छठवीं शर्त है। इसी का अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हुक्म देते फरमाया, वअनीबू इला रब्बिकुम वअस्लिमू लहू, ऐ लोगो तुम अल्लाह तबारक व तआला के मुती ओ फरमा बरदार बन जाओ, अल्लाह की तरफ रुजू हो जाओ और अल्लाह रब्बुल आलमीन काम पर अमल पैरा हो। अल्लाह रब्बुल आलमीन जिस बात का भी तुम्हें हुक्म दे, उस पर अमल पैरा हो, उसके सामने अपने सर तस्लीम कर दो। मिन कबल अन यातियकुमुल अज़ाब, कबल इसके कि तुम्हारे पास अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से कोई अदाब आ जाए, थुम्मा ला तुनसरून, फिर तुम्हारी मदद ना की जाएगी। ऐसा वक्त और ऐसी हालत आने से पहले पहले तुम अल्लाह तबारक व तआला के फराइज़ पर अमल पैरा हो, अल्लाह के अहकाम पर अमल करो, अल्लाह के मनहियात से बचते रहो,
और हमेशा अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ रुजू करते रहो। तो इसके अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने वाज़े तौर पर हमें इस बात की तालीम दिया कि इंसान अल्लाह तबारक व तआला के हर हुक्मों पर अमल पैरा हो, ये इंसान के लिए लाजिम और ज़रूरी चीज़ है। और सातवीं शर्त ये है कबूल करना। कबूल करना इसका मतलब ये है कि जब इंसान कलिमा तैयबा के ला इलाहा इल्लल्लाह के सारे मफहूम को समझ लिया, उसका माना क्या है, उसका मतलब क्या है, इन सारी चीज़ों को समझ गया, तो उसके साथ साथ उसे कबूल कर लेना चाहिए। इंसान के अंदर ज़र्रा बराबर भी तकब्बुर, हसद, कीना, कपट, ये सारी चीज़ों की वजह से इंसान अल्लाह की तौहीद का इकरार, अल्लाह की तौहीद को हरगिज़ नहीं टुकराना चाहिए। और ना ही इंसान किसी सुस्ती की वजह से, तसाहुल की वजह से अल्लाह तबारक व ताला की किसी इबादत को क्या है रद्द ना करे। ऐसी चीज़, ऐसी सिफत इंसान के अंदर पैदा होनी चाहिए। ये कलिमा तैयबा की ये सातवीं शर्त है कबूल करना। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इसी की तानिब इशारा करते हुए फरमाया इन्नहुम कानू इदा क़ील लहुम ला इलाहा इल्लल्लाह यस्तकबिरून, कि ये लोग जब उनसे कहा जाता था कि अल्लाह रब्बुल आलमीन के अलावा कोई भी माबूद बरहक नहीं है, इस्तकबिरून, वो लोग तकबर किया करते थे। कुफार मक्का, मुशरिकीन मक्का के अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इसके अंदर ये खराबी बयान किया कि जब कभी भी उन्हें अल्लाह की तौहीद की तरफ दावत दी जाती तो ये लोग तकबर करते थे, घमन करते थे, और घमन करते हुए कहा करते थे वह यकूलून अइन्ना लतारिकु आलिहतिना लिशाइर मजनून। वो लोग कहा करते थे क्या हम हमारे माबूदों को छोड़ दें, उसको तर्क कर दें एक मजनून, एक शायर की बातों की वजह से। इस तरह घमन करते हुए, तकब्बुर करते हुए लोग अल्लाह की तौहीद को नहीं अपनाया करते थे, बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मजाक उड़ाया करते थे। तो ऐसे लोगों के बारे में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा कि लोग तकब्बुर करने वाले हैं, इतराने वाले हैं, ऐसे लोगों का अंजाम बहुत ही बुरा होने वाला है। और अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी हदीस के अंदर वाज़े तौर पर इस बात की सराहत की कि मन क़बिल मिन्न अल कलिमत अल्लती अरस्तुहा अला अम्मी, कि जो कोई बंदा उस कलमे को कबूल करेगा जिस कलमे को मैंने अपने चचा पर क्या है पेश किया था, फरद्दहा अलैया, उन्होंने उस कलमे को तस्लीम नहीं किया, उस कलमे का इकरार नहीं किया, बल्कि उस कलमे को मेरी तरफ वापस क्या है पलटा दिया, यानी कलिमा तैयबा का इकरार नहीं किया, फहिया लहू नजातुन, ऐसे बंदे के लिए नजात है और कामयाबी है। अगर इंसान कलिमा तैयबा का इकरार करने के बाद, तौहीद को इकरार करने के बाद उसको कबूल नहीं करेगा तकब्बुर की वजह से, घमंड की वजह से, या सुस्ती काहिली की वजह से, तो अल्लाह तबारक व तआला कहता है कि ऐसा आदमी नाकाम होने वाला है, वो दुनिया व आखिरत में हरगिज़ कामयाब नहीं हो सकता। तो बे रखे ब्रदरान इस्लाम, ये है कलिमा तैयबा की बुनियादी अहम शराइत कि जब इंसान इन शराइत को अपनाएगा अपनी ज़िंदगी के अंदर, अपनी हयात के अंदर, तभी जाके इंसान कामयाब हो सकता है। अगर ये चीज़ अगर इंसान के अंदर ना हो तो समझ जाइए कि इंसान का दुनिया में भी और आखिरत में भी बहुत ही उसका अंजाम बुरा होने वाला है। ज़रा गौर करें कि आज हम उम्मत मुसलिमा में हम मुसलमानों की कितनी ऐसी अक्सरियत है कि जो दावा करता है अल्लाह पर ईमान का, तौहीद का, कलमा तैयबा का इकरार भी करता है, लेकिन अमली तौर पर आप देखिए कि मुकम्मल तौर पर पूरे के पूरे, ज़्यादा कहने की ज़रूरत नहीं, अल्लाह ताला को छोड़कर माबूदान बातिला की परस्तिश में लगे हुए हैं। गैर तो गैर अपने मुसलमान भाई कब्र परस्ती के अंदर, मज़ारों के अंदर पीर और मुर्शिदों को अपना दाता, अपना गौसे आज़म अब्दुल क़ादर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह के ताल्लुक से भी लोग इस तरह के अकीदे रखते हैं और उनके मुतालिक मन घड़त बातें, मन घड़त फ़ज़ाइल बयान करके खुद शिर्क के अंदर मुबतला होते हैं और दूसरों को भी मुबतला कर रहे हैं। तो ये सारे शिर्किया उमूर आज उम्मत मुस्लिमा के अंदर क्या पाए जाते हैं। तो इसलिए ज़रूरत है कि जब हम अपने आप को मुसलमान कहते हैं,
अल्लाह पर ईमान रखने का दावा करते हैं तो हमारे लिए शर्त यह ज़रूरी है कि कलिमा तैयबा के जो शुरूत हैं, अल्लाह पर ईमान लाने के बाद, अल्लाह की तौहीद का इकरार करने के बाद हमारे ऊपर कौन सी चीज़ें लागू होती हैं, उसके क्या तकाजे हैं, उनकी क्या शराइत हैं, उनके बारे में भी जानकारी हासिल करते हुए उसके मुताबिक हमें अमल करना होगा। सिर्फ ज़बानी तौर पर इकरार करने से हम हरगिज कामयाब नहीं हो सकते। ज़बानी तौर पर मुनाफिकीन भी क्या करते थे, इदा जा अकल मुनाफिकून قالوا نشهد انك لرسول الله والله يعلم انك لرسول والله يشهد ان المنافقين لكاذبون। अल्लाह ताला ने वाज़े तौर पर कहा मुनाफिकीन गवाही दिया करते थे कि आप अल्लाह के रसूल हैं, अल्लाह ताला कहता है कि लोग अपनी बात के अंदर झूठे हैं। तो मेरे के ये चीज़ इंसान की कामयाबी के लिए काफ़ी नहीं है। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हम तमाम लोगों को कई सुनी बातों पर कहने सुनने से ज़्यादा हमें अमल करने की तौफीक अनायत फरमाए। आमीन।